एक बार स्कूल में नया टीचर आता है और पहले ही दिन क्लास में जाकर बच्चों से कहता है, बच्चों मैं तुम्हारा नया टीचर हूँ। आज मेरा स्कूल में पहला दिन है, इसलिए मैं तुम्हें पढ़ाने से पहले तुम्हारा इंट्रोडक्शन लूंगा। सभी बच्चे अपना अपना नाम बताना और यह भी बताना कि तुम पढ़ने में कैसे हो, टॉपर हो या सिर्फ पास होने वाले। टीचर बच्चों का इंट्रोडक्शन लेना शुरू करता है। सबसे पहले शिवानी नाम की लड़की खड़ी होती है और टीचर से कहती है, सर मेरा नाम शिवानी है और मैं पढ़ने में बहुत अच्छी हूँ और हमेशा टॉप करती हूँ और मैं इस क्लास की मॉनिटर हूँ। फिर एक लड़का खड़ा होता है और टीचर से कहता है, सर मेरा नाम साहिल है और मैं पढ़ने में बहुत अच्छा हूँ और हमेशा अच्छे नंबरों से पास होता हूँ। तभी पुनीत नाम का लड़का खड़ा होता है और टीचर से कहता, सर ये साहिल झूठ बोल रहा है, ये हमेशा चीटिंग करके अच्छे नंबर लाता है। टीचर पुनीत से कहता है, चलो ठीक है मान लेते हैं, साहिल चीटिंग करके अच्छे नंबर लाता है, लेकिन तुम अपनी बताओ, तुम पढ़ने में कैसे स्टूडेंट हो? पुनीत कहता है, सर मैं पढ़ने में बीएमपी स्टूडेंट हूँ। टीचर पुनीत से कहता है, ये बीएमपी स्टूडेंट क्या होता है? पुनीत कहता है, सर बड़ी मुश्किल से पास होने वाला स्टूडेंट।